वालेकुम मेरे प्यारे बच्चों। वेलकम टू बृहन्मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग MCGM ऑनलाइन वर्चुअल क्लासरूम में आप सभी का खुशामदीद, खैर मकदम है, इस्तकबाल है। और मैं हूँ आपकी मौलमा शेख आमिना सिराजुद्दीन। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे और सब घर पर महफूज होंगे। प्यारे बच्चों, जब भी आप घर से निकलो या आपके घर वाले निकले तो मास्क लगाकर निकलना है, सैनिटाइजर का इस्तेमाल करना है ताकि हम सब महफूज रहें। ठीक है? तो आप सबसे मिलकर बहुत खुशी हुई मुझे और इंशाल्लाह अपनी स्कूल भी बहुत जल्द शुरू हो जाएगी। तो चलिए आज हम शुरू करते हैं। आज हम क्या पढ़ेंगे बच्चों? आज हम पढ़ेंगे उर्दू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान और रहम वाला है। प्यारे बच्चों, वेलकम टू बृहन्मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग ऑनलाइन एजुकेशन वर्चुअल क्लासरूम में आप सभी का खैर मकदम है, खुशामदीद है, इस्तकबाल है। और हम शुरू करते हैं आज का सेशन। मैं हूं आपकी मौलमा शेख आमिना सिराजुद्दीन। आज हम पढ़ेंगे जमात अव्वल मजमून उर्दू बाल भारती और टॉपिक है हमारा दो। क्या पढ़ेंगे हम? पहले दो, डो, जो, वो। दरवाजा, दो, इसकी पहली आवाज क्या है? दो। दरवाजे का दो। दरवाजा, उसकी पहली आवाज किस आवाज से शुरू हो रही है? दो। तो दरवाजा, इसकी पहली आवाज है दो। दरवाजा, दरवाजे का दो। समझ में आया? ये क्या दिखाई दे रहा है? कौन है ये? बताइए। आप जो कपड़े पहनते हो या तुम्हारे घर में, तो कुछ कपड़े हम सिलाकर पहनते हैं, है ना? तो जो सिलाने के लिए हम कहाँ जाते हैं, किसके पास जाते हैं? कौन सिलता है हमारे कपड़े? दर्जी। वेरी गुड, शाबाश। तो दर्जी का द, दर्जी की पहली आवाज जो शुरू हुई है वो दो से शुरू हुई है ना? दर्जी, द का दर्जी, द दर्जी, दर्जी का द। समझ में आ गया बच्चों? ये है वो दो। ये क्या है बच्चों? क्या दिखाई दे रहा है? हाँ, बजाने की चीज है ना? सो क्या कहते हैं हम? क्या कहते हैं? डमरू। क्या कहते हैं? डमरू। आवाज आती है ना उस पर, इस तरह से हाथ में पकड़ के हिला हिला के हम बजाते हैं डमरू। तो डमरू की जो पहली आवाज आ रही है वो क्या आ रही है? ड। ड, ड, डमरू, ड, डमरू, डमरू का ड। समझ में आ गए बच्चों? आप भी बोलो डमरू। ये क्या है? आपके घर में भी है ना? क्या कहते हैं इसको? डब्बा। क्या कहते हैं? डब्बा। और डब्बे की जो पहली आवाज है वो क्या है? ड। क्या है वो? ड। ड, डब्बा। ड, डब्बा। डब्बा का ड। डब्बे की आवाज क्या है पहली? ड।
ये क्या है बच्चों? इतनी सारी बोरियां रखी हुई है और उन बोरियों में क्या भरा हुआ है? अनाज, है ना? अनाज भरा हुआ है, एक साथ उसको रखा गया है ना? तो ये एक साथ रखे गए हैं पूरे अनाज बोरी में भर के। सो क्या कहते हैं? क्या किया गया है इसको? जखीरा। क्या किया गया है? जखीरा। जखीरा किया गया है। तो जखीरा का जो हम जब बोलते हैं जखीरा, तो उसकी पहली आवाज क्या है? ज। जखीरा, ज जखीरा, ज जखीरा, जखीरा का ज पहली आवाज, जखीरा की ज जखीरा। समझ में आया बच्चों? ये क्या है? हाँ, किताब या कॉपी, नोटबुक या टेक्स्ट बुक, कुछ भी हो सकता है। लेकिन ये जो फैले हुए हैं इस तरह से, ये इसको क्या कहते हैं हम? वरक। क्या कहते हैं? वरक, है ना? तो वरक, इसकी पहली आवाज व। इसकी पहली आवाज क्या है? व वरक, वो वरक। वरक का वो, वरक की पहली आवाज वो वरक, वो वरक। समझे बच्चों? ये क्या है? क्या दिखाई दे रहा है? कहाँ होता है ये? हाँ, दुकानों में होता है, सब्जी वालों के पास होता है ना? वो लोग क्या करते हैं? वजन करते हैं। तो 200 ग्राम का वजन है ना? 1 केजी है, 1 किलो है ना? 100 ग्राम है। इस तरह से आपने देखे होंगे ना? तो इसको क्या है? ये वजन है ना? वजन के बांट है, तो इसको क्या कहते हैं? वजन। आप ये देखो, ऐसी मशीन भी आपने देखी होंगे आप, है ना? ये भी वजन है ना? वजन की मशीन है ना? तो वजन दिखाया जा रहा है इसमें। तो वजन की जो पहली आवाज है वो क्या है? वो वजन की पहली आवाज वो वजन, वो वजन, वो वजन, वजन का वो। आज हमने जो भी अभी सीखा, अब हम उसको दोहराएंगे। तो आप भी इसको दोहराएंगे, ठीक है? चलिए पढ़िए। दो। क्या है ये? दो। बोलो बच्चों, दो। दो। वेरी गुड। ये क्या है? डो। क्या है ये? डो। बोलो बच्चों, डो। वेरी गुड। ये क्या है? जो। क्या है ये? जो। वेरी गुड। ये है वो। बोलो बच्चों, वो। बोलो वो। वेरी गुड, शाबाश। अब हम देखेंगे कि द, ज, वो, इसको लिखते कैसे हैं? प्यारे बच्चों, इस तरह से हम दो बनाएंगे, दो। और अब हम बनाएंगे डो। पहले दो बनाएंगे, इसके बाद इसके ऊपर डो इस तरह से बनाएंगे। अब हम बनाएंगे जो बनाने के लिए हम इस तरह से दो बनाएंगे, ऊपर नुक्ता लगाएंगे। इसके बाद हम बनाएंगे वो, इस तरह से वो। तो आप इस तरह से लिखना है। आपकी किताब में हाथ फेरो, इस तरह से लिखा हुआ है, तो आप जो शक्ल दी गई है उस पर हाथ फेरेंगे तो आपकी अच्छी मश्क हो जाएगी। तस्वीरें देखकर उनके नाम लिखो, ठीक है? तस्वीर देखो, उनके नाम लिखो। ये क्या है बच्चों? है ना? दवात। इंक की बोतल है ना? दवात। उसको उर्दू में क्या कहते हैं? दवात।
दवात, दवात, द दवात, द दवात। ये क्या है? क्या कहते हैं इसे? दरी। क्या कहते हैं? दरी, दरी, द दरी, द दरी। ये क्या है? 10। क्या लिखा हुआ है? 10, 10, द 10, द 10। लफ्ज में इस्तेमाल हुए हरफ पर बनाओ, क्या बनाना है? दायरा बनाओ और 2 नए लफ्ज बनाओ जिनके शुरू में दायरे में बताया हुआ हर्फ आता है। तो आपको दायरे में एक हर्फ दिया जाएगा, आप उसको क्या करना है? वैसा ही हर्फ आपको जो लफ्ज में दिया गया है उस पर दायरा बनाना है और फिर आपको भी 2 नए लफ्ज बनाना है। ठीक है? दायरे में क्या दिया गया है? दो। क्या दिया गया है? ये 2 दिया गया है ना। इसमें देखिए ये क्या लिखा हुआ है? दरवाजा। क्या लिखा हुआ है? दरवाजा। और ये जो 2 है ये कहाँ है इसमें? तो आपको उसमें क्या बनाना है? दायरा। क्या बनाना है? दायरा बनाना है। समझ में आया बच्चों? इस तरह से आपको बनाना है इसमें दायरा। ठीक है? ये देखिए ये क्या है? क्या दिखाई दे रहा है आपको? दवात। क्या दिखाई दे रहा है? दवात। और इसका जो पहला ये 2 है जो हमने देखा है, ये यहाँ कहाँ है? ये है। तो इसको भी हम क्या करेंगे? इस तरह से हम दायरा बना देंगे। दवात, दो दवात, 2 का दवात। ये क्या है? 10 है ना। 10। ये 2 जो है वो यहाँ पहला ही है, तो इसको भी हम क्या करेंगे? इसको इस तरह से दायरा बना देंगे। फिर आ गया दरबा। हाँ, दड़बा। ये क्या है? दड़बा। दड़बा में 2 कहाँ है? ये है ना। तो इसको हम इस तरह से दायरा बना देंगे। ठीक है प्यारे बच्चों? अभी इसी तरह से बनाएंगे और 2 नए लफ्ज आप लिखेंगे। ये आ गया डो। क्या आ गया? ये डो है ना। अब ये ड आ गया, ये आ गया डब्बा। क्या है ये? डब्बा। ये जो ड है इसमें कहाँ दिखाई दे रहा है आपको? ये है ना, ये दिखाई दे रहा है। तो आप क्या करेंगे? इसके साइड साइड में आप दायरा बना देंगे। ये इसकी पहचान हो गई ड की। पहचाने आप सब? ये क्या है? डाकिया है ना। डाकिया। ये डो जो है वो आपको यहाँ कहाँ दिखाई दे रहा है? दिखाई दे रहा है आपको? ये है ना। तो इसके आसपास हमको क्या बनाना है? दायरा। ठीक है? ये हो गया डो। यहाँ देखिए ये क्या है? डर। क्या है? डर। ये जो ड है आपको कहाँ दिखाई दे रहा है? दिखाई दे रहा है? इसमें है। हाँ, वेरी गुड। इसको भी हम क्या बना देंगे? इस तरह से दायरा। ठीक है प्यारे बच्चों? ये क्या आ गया? डाली। क्या है ये? डाली। और ये जो ड है इसमें कहाँ दिखाई दे रहा है आपको?
ये है ना। तो इसको भी आप क्या करेंगे, इस तरह से दायरा बना देंगे। ठीक है, समझ में आ रहा है आप सबको। और ये जो ड है यहाँ हमने निशान तो लगा दिया है, और ये ड से आप 2 नए लफ्ज बनाएंगे। ये आ गया ज। ठीक है, अब ये क्या है, जात। क्या है, जात, ज अलिफ तो, जात। इसमें ये ज जो लिखा हुआ है ये कहाँ दिखाई दे रहा है आपको, ये है ना। तो इसके इस तरफ हम क्या बना देंगे, दायरा। ये हो गया ज। ये क्या है, जहन। क्या है, जहन। अब ये ज यहाँ दिखाई दे रहा है आपको, वेरी गुड। तो इसके तरफ में भी हम क्या बना देंगे, दायरा। ठीक है, ये क्या है, जखीरा। क्या है ये, जखीरा। तो ज आपको कहाँ दिखाई दे रहा है, हाँ, वेरी गुड। आप सब बच्चे बहुत ही होशियार हैं, तो आपको अच्छी तरह समझ में आ रहा है ना। तो इस तरह आप दायरा बना देंगे। ठीक है, ये क्या है, जाकिर। क्या है, जाकिर। जाकिर नाम है, इसमें कहाँ है जो, वेरी गुड, शाबाश। ये आ गया वो, वार। क्या है ये, वार। अब इसमें हमको ढूंढना है इस तरह का वो, हाँ ये है ना। तो इसके हम इसको ये दायरा वो, ताकि वह की पहचान हो चुकी है, हम पहचान गए हैं। ये क्या है, वरक। क्या है ये, वरक। अब वरक में वो कहाँ है, ये सा, वेरी गुड। तो इसके अतराफ में हम बना देंगे उस रूप पर दायरा। ठीक है, वेरी गुड। ये क्या आ गया, वालिद, है ना। क्या आ गया, वालिद। इसमें वो का है ये, तो इसको हम क्या करेंगे, इस तरह से दायरा बना देंगे। ठीक है प्यारे बच्चों, ये क्या है, वजन। है, वजन। वजन में वह का है इस तरफ, तो इसको हम क्या करेंगे, इस तरह से दायरा बना देंगे, है ना। ये हो गई वह की पहचान। आप सब अब समझ चुके हो किस तरह से वो है, किस तरह से लिखा गया है ना। पढ़ो और अयादा करो। अभी हम जो भी पढ़े हैं उसको आपको पहचानना है और पढ़ना है। ठीक है, तो आप मुझे बताओगे आप कि ये क्या है। ये क्या है, ये बोलो बच्चों, दो। क्या है ये, दो। ये क्या है, दो, वेरी गुड। ये क्या है, अलिफ ओ, है ना। ये क्या है, दो। क्या है ये, दो। ये भी बताइए, डो, वेरी गुड। क्या है ये, डो। इसको भी बोलिए, हाँ, डो, वेरी गुड। ये क्या है, ये क्या है, डो। अब इसमें से कितने द है, ये 4 है तो 3 है, वेरी गुड। इसमें ड कितने हैं, 3 है, वेरी गुड। आप ऐसे ही अपने कॉपी में आपको इस तरह से ब्याज में, अपने ब्याज में इस तरह से लिखना है। ठीक है, अच्छी खुशखत लिखिए। और किताब में भी दिया गया है, देखो और लिखो, तो उसको भी आप
पहले हाथ फेरेंगे, उसके बाद लिखेंगे, ठीक है। पढ़ो और याद करो। इसमें देखिए, ये आप इसमें से पढ़ चुके हो, है ना। ये क्या है, क्या है ये, जो, वेरी गुड। ये क्या है बताओ, जो, वेरी गुड। ये क्या है, ये तो जो तो नहीं लगता, क्या है ये, ब, वेरी गुड। ये क्या है, जो, वेरी गुड, शाबाश। और ये क्या है, वो, वेरी गुड, वो। ये क्या है, वो, वेरी गुड। ये क्या है बताइए, वो। और ये तो, ये क्या है, तो, वेरी गुड। यानी आप पहचान चुके हो अब जो और वो को। हमने आज क्या क्या पढ़ा, दो, है ना, दवात का दो, दरवाजे का दो, दवात का द, दस का द, है ना। और हमने पढ़ा ड, डब्बे का ड, डब्बे का ड, और डर का ड, डाकिया ड, डाकिया, ड, डाली। फिर हमने पढ़ा ज, जात, जात, ज, जात, ज, जहन, ज, जखीरा, ज, जाकिर। इसके बाद हमने वो पढ़ा, वो, वार, व, वार, वो, वरक, वो, वरक, वो, वालिद, वो, वजन, है ना प्यारे बच्चों। समझ में आ गया आपको। तो आज के लिए इतना ही। हम फिर मिलेंगे अगले सेशन में बच्चों, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इस YouTube चैनल को, आप जरूर उसको सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल को प्रेस कीजिए, और नीचे जो थंब का निशान है उससे आप लाइक भी कीजिए, है ना। थंब का निशान, उसको आप प्रेस करेंगे तो मतलब आपने लाइक कर लिया, तो उसको लाइक भी कीजिए। और आपने सब्सक्राइब कर लिया है तो जो भी वीडियोस, एजुकेशनल वीडियोस आएंगे मेरे, आप तक सबसे पहले पहुंचेंगे। तो आप क्या करो, सब्सक्राइब नाउ, वेरी गुड। थैंक्स फॉर वॉचिंग, देखने के लिए शुक्रिया। और प्यारे बच्चों, आपको ये वीडियो कैसी लगी आप जरूर बताइए मुझे। और अगर आपको फिर से समझना है, फिर से देखना है, इसी लिंक पर जाकर आप ये वापस देख सकते हैं और कभी भी देख सकते हैं। जब भी आपको समझ में नहीं आए तो आप देखिए। आपका अगर कुछ पढ़ना है और भूल गए हो, आप फिर से ये वीडियो देख सकते हो, याद कर सकते हो। और जब भी आपको लिखने दिया जाएगा डिक्टेशन वगैरह या इमला वगैरह, तो आप उसको आसानी से लिख सकते हो। तो आप घर पे भी पढ़िए और लिखिए, ठीक है। अच्छी राइटिंग में अच्छी खुशखत दिखिए और अपने क्लास टीचर को भेजिए ताकि वो करेक्शन करके देख सके। और जो मैं इसमें जो वीडियो बताया गया है किस तरह से लिखना है, वो आप ध्यान से देखिए और उसी तरह मशक कीजिए बच्चों, ताकि आप अच्छी तरह लिख सकें, अच्छी खुशखत लिख सकें। तो अपने टीचर्स को करेक्शन के लिए जरूर भेजिए और आपको समझ में आ जाएगा आपने सही लिखा है या नहीं। वैसे तो आप बहुत ही होशियार हैं, आप सब होशियार हैं, तो आपको समझ में आ गया है तो आप लिखेंगे भी अच्छी तरह। ठीक है प्यारे बच्चों, फिर मिलते हैं अगले सेशन में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। प्यारे बच्चों, उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आपने मालूमात हासिल की है। आपने जो भी समझा है और आपको जो भी काम दिया गया है, आप उसको पूरा कीजिए और अपनी क्लास टीचर से चेक करवाइए। और हम मिलते हैं अगले सेशन में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।